क्या आपकी गोदरेज फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन से तेज आवाज़ आ रही है? तो इस वीडियो के आखिर तक देखिए। इस नॉइस प्रॉब्लम का 3 सबसे बड़े कारण होता है। पहला, मशीन का लेवल नहीं ठीक होना। दूसरा, मशीन का बियरिंग ख़त्म हो जाना। तीसरा, शॉकर प्रॉब्लम होना। और चलिए सुनते हैं इस प्रॉब्लम का नॉइस, कैसा नॉइस आ रहा है। इसी तरह वीडियो पाने के लिए लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट करना मत भूलिए।